अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको जनरल टिप्स में खुशामदीद कहती हूँ, जहाँ आपको मिलेंगे घरेलू टोटके जो आपको खूबसूरत ही नहीं सेहतमंद बनाने में भी मदद करेंगे। तो देर मत कीजिए, अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रोज़ाना न्यू अपडेट्स हासिल कीजिए। शुक्रिया। इंशाल्लाह हमारी हर नई वीडियो आपके लिए बहुत मुफीद साबित होगी। आज मैं आपको बताऊंगी हिचकी का इलाज। नंबर 1, मूली के 4 पत्ते खा लें, हिचकी बंद हो जाएगी। नंबर 2, पुराना गुड़ और सूंठ मिलाकर पीस लें, इसे सूंघने से हिचकी रुक जाएगी। नंबर 3, सुंडी पानी में घिसाकर सूंघना हिचकी को बंद कर देता है। नंबर 4, प्याज काटकर इस पर नमक छिड़ककर खाने से हिचकी बंद हो जाती है। नंबर 5, पुदीने के पत्तों पर चीनी डालकर चबा लें, हिचकी में मौसर है। नंबर 6, जब हिचकी आ रही हो तो गरम गरम दूध पीना मुफीद है। नंबर 7, जितनी ज़्यादा देर सांस रोक सकें रोके रखें, हिचकी रुक जाएगी। नंबर 8, दूध में जलेबी डालकर निहार मुँह खाने से हिचकी दूर हो जाती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें और बेल के आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको फौरी मिल सके। और साथ ही साथ हमें अपनी कीमती आरा और फीडबैक ज़रूर दें, ताकि हम अपनी आने वाली वीडियो को आपके लिए और बेहतर बना सकें। शुक्रिया।